बाजी कौन सा फूल है? फूल है ये बासा। बासा? हाँ, इसके पत्तों को जला के मच्छर मक्खी धूनी कर दो घर में। हाँ। और मच्छर मक्खी कीड़ा मकोड़ा सब भाग जाते हैं। अच्छा। हाँ, इसको सुखा के और वो कर दो धूनी घर में। अच्छा। और फिर मच्छर मक्खी कीड़े क्याड़े सब भाग जाते हैं। अच्छा, देखना गाइस कितना सुंदर है। अब इसको हाँ, तोड़ भी सकते हो। इसको तोड़ भी सकते हैं और इसके पत्तों को सुखाकर धूनी कर दो घर में। मारी अच्छा अच्छा महक लाता है ना वैसे तो। हाँ, खुशबू आती है इसमें से। चलो। हाँ गाइस, आप भी इसको ले सकते हो, आपके जंगलों में हो तो। हम तो बादशाह बोल रहे हैं इसमें। हाँ, आप कमेंट में बताना कि क्या बोलते हो।